إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله تبارك وتعالى ورحمتي وسعت كل شيء میرے محترم دینی بھائیوں اللہ رب العالمین کی رحمت وسیع ہے ہر چیز کو اپنے گھیرے میں لیے ہوئی ہے ہر چیز پر چھائی ہوئی ہے ہر چیز کا احاطہ کی ہوئی ہے لیکن اللہ رب العالمین کی رحمت کا معاملہ یہ ہے کہ دنیاوی اعتبار سے اللہ کی رحمت کے مستحق وہ سب لوگ ہو جاتے ہیں جو ایمان والے ہوں یا ایمان سے محروم ہوں اللہ کو ماننے والے ہوں یا اللہ کا انکار کرنے والے ہوں ہواؤں کا چلنا بارش کا برسنا رزق کا ملنا دنیوی نعمتوں کا انسان کو حاصل ہونا جسمانی یا اسی طرح سے مادی نعمتوں کا انسان کو ملنا یہ ہر ایک کے لیے ہوتا ہے اس میں مومن و کافر سب برابر ہیں دنیا میں انسان کی حاجات اللہ رب العالمین پوری کرتا ہے انسان کو بیماری سے شفا دیتا ہے اس کے لیے اپنی نعمتیں اس پر نچھاور کرتا ہے وَآتَاكُم مِّن كُلِّ مَا سَأَلْتُمُوهُ وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَتَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا إِنَّ الْإِنسَانَ لَظَلُومٌ كَفَّارٌ اللہ نے تم کو وہ سب کچھ دیا جو تم اس سے مانگو اور اگر تم اللہ کی نعمتوں کو شمار کرنا چاہو تو شمار نہیں کر سکتے یقیناً انسان بڑا ظالم ہے ناشکرہ ہے اللہ رب العالمین نے نعمتوں کا تذکرہ کر کے کہا کہ انسان ظالم ہے ناشکرہ ہے اللہ کی نعمتیں لیتا ہے اور اللہ کے علاوہ دوسروں کے آگے جھکتا ہے ان کا شکر ادا کرتا ہے اللہ کی نعمتیں لیتا ہے اور اللہ رب العالمین کے ساتھ شرک کرتا ہے اللہ کی نعمتیں لیتا ہے جب ضرورت ہوتی ہے اللہ کے آگے گڑگڑاتا ہے جب ضرورت پوری ہو جاتی ہے سب سے پہلے اللہ کو بھولتا ہے لیکن اس کے باوجود اللہ رب العالمین دنیا میں دنیوی نعمتیں انسان پر ڈالتا رہتا ہے اس کو دیتا رہتا ہے اللہ کی رضا کا اس سے کوئی تعلق نہیں اللہ اس کو بھی دیتا ہے جس سے اللہ راضی ہے اور اللہ اس کو بھی دیتا ہے جس سے اللہ ناراض ہے یہی وجہ ہے کہ دنیا میں گناہگار فاسق فجار بلکہ کفار کو بھی دنیا کی نعمتیں ملتی رہتی ہیں بلکہ بعض اوقات حکومتیں اور سب کچھ مل جاتا ہے لیکن آخرت میں اللہ کی رحمت کے حقدار سب کے سب نہیں ہوں گے وہاں کی رحمت خاص ہے ایمان والوں کے لیے یہ رحمت خاصہ ہے جو ایمان کے بغیر حاصل نہیں ہو سکتی ہے اسی لیے اللہ رب العالمین نے قرآن کریم میں رحمت کو جوڑا ہے ایمان والوں کے ساتھ اللہ نے فرمایا وَكَانَ بِالْمُؤْمِنِينَ رَحِيمًا اللہ تعالیٰ ایمان والوں کے لیے بڑا رحیم ہے یہاں یہ نہیں کہا کہ سارے لوگوں کے لیے رحیم ہے یہ اللہ تعالیٰ کی خصوصی رحمت رحمت خاصہ کا ذکر ہو رہا ہے کہ آخرت میں اللہ کے نیک بندے اللہ کی رحمت کے حقدار بنیں گے اور جنت میں جائیں گے بلکہ وہ بندے بھی جو اپنے گناہوں کی وجہ سے جہنم میں گئے جب کفار و مشرکین ان کو طعنہ دیں گے کہ کیا فائدہ ہوا تمہارے ایمان اور تمہاری توحید اور تمہارے لا الہ الا اللہ کے کہنے کا
तुम भी तो हमारे साथ जहन्नम में आ गए। तो अल्लाह को उनकी बात पर गुस्सा आएगा और अल्लाह ताला अपने ईमान वाले बंदों को, जबकि वो गुनाहगार थे, अल्लाह की सजा के मुस्तहिक बने, जहन्नम में गए, लेकिन उनके पास ईमान था, उनके पास तौहीद थी, लिहाजा अल्लाह रब्बुल आलमीन इन मुशरिकीन और कुफार और लात और उज्जा की इबादत करने वालों के ताने की वजह से अपने उन बंदों को जहन्नम से निकाल के जन्नत में डालेगा। यही वो वक्त होगा जब कुफार और मुशरिकीन तमन्ना करेंगे कि काश उनके पास इस्लाम होता कि वो भी इस तरह जहन्नम से निकाले जाते, क्योंकि अल्लाह ताला उनके लिए मुकद्दर कर देगा कि वो हमेशा जहन्नम में रहेंगे। इसीलिए अल्लाह ताला ने फरमाया, रुबमा यवद्दु लदीना कफरू लव कानू मुस्लिमीन। एक वक्त आएगा कि जिन लोगों ने कुफ्र किया वो इस बात की तमन्ना करेंगे कि काश वो मुस्लिम होते हैं। आज दुनिया में इंसान कुफार और मुशरिकीन को देखकर ललचाता है, काश के हमारे पास ये घर होता जो इनके पास है, काश हमारे पास वो माल और दौलत होती जो इनके पास है, मोटर कार से लेकर जेवरात से लेकर बंगलों से लेकर दुनिया की सारी इज्जत और शोहरत और यहाँ के ओहदों से लेकर जो उनको मिला है, काश के हमारे पास ये होता। जबकि ये नेमतें घटिया भी हैं और फानी भी हैं, और आखिरत की नेमतें आला हैं और बाकी हैं, कभी खत्म नहीं होंगी। उस वक्त वो लोग तमन्ना करेंगे कि काश के हमारे पास इस्लाम होता। कि आज हम लोगों को इस बात का एहसास है कि दुनिया का बादशाह, दुनिया का मालदार इंसान, दुनिया की जेब व जीनत का मालिक, जिसको सब कुछ मिला, किसी चीज में उसके पास कोई कमी नहीं थी, कयामत के दिन जहन्नम में जाने के बाद वो इस बात की तमन्ना करेगा, काश हमारे पास इस्लाम होता, लौकान मुस्लिमीन, काश के हम मुसलमान होते हैं। इस नेमत पर हम अल्लाह का कितना शुक्र अदा करते हैं कि अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने हमको इस्लाम की नेमत अता फरमाई, ऐसी नेमत कि बड़े से बड़े बादशाह भी कयामत के दिन उससे महरूमी पर अफसोस करेंगे। आज अल्लाह रब्बुल आलमीन ने नेमत हमको दी है। तो अल्लाह का खुसूसी मामला अहले ईमान के साथ है। अगर अल्लाह ने उनको कुछ दुनिया में नहीं दिया है तो इसलिए नहीं कि नऊज़ बिल्ला अल्लाह ताला जालिम है, बल्कि अल्लाह ताला जानता है किसको कितना देना चाहिए। बाज़ औक़ात अल्लाह रब्बुल आलमीन किसी को ज्यादा देता है, अल्लाह जानता है कि इसको ज्यादा देने से खैर वजूद में आएगी। कभी अल्लाह किसी बंदे को नहीं भी देता है, सेहत नहीं देता, माल नहीं देता, दुनिया में जो चाहता है वो नहीं देता है। ये महरूमी अल्लाह की तरफ से जुल्म नहीं होती है, या अल्लाह की तरफ से उस बंदे के साथ नफरत का इजहार नहीं होती है, इसलिए अल्लाह उसको महरूम नहीं रखता है कि अल्लाह उसको पसंद नहीं करता है, बल्कि अल्लाह ताला जानता है इसकी भलाई इसी में है। मोमिन अल्लाह ताला पर भरोसा रखता है कि अल्लाह ने मेरे बारे में जो फैसला किया है, अल्लाह ताला मुझसे भी ज्यादा बेहतर जानता है कि मेरे लिए अच्छा क्या है। बाज़ औक़ात बंदा माल और दौलत पाने के बाद सरकशी का मुर्तकिब होता है, मुबतला उसमें हो जाता है, या अल्लाह को भूल जाता है, आखिरत से गाफिल हो जाता है, अल्लाह उसको नहीं देता, ताकि वो रोजाना अल्लाह के आगे गिड़गिड़ाता रहे, अपनी छोटी छोटी हाजतें अल्लाह से मांगता रहे, अल्लाह को ये अच्छा लगता है। लिहाजा मोमिन बंदा इस बात को याद रखे कि सारी नेमतें दुनिया में जितनी लोगों को मिली हैं, मादी नेमतें, ये घटिया हैं दीन की नेमत के मुकाबले में। दीन की नेमत ऐसी नेमत है जिसकी निस्बत अल्लाह ताला ने अपनी तरफ की है। अल्यौम अकमलतु लकुम दीनकुम व अतममतु अलैकुम नेमती व रदीतु लकुम अलइस्लाम दीना। आज मैंने तुम्हारे दीन को तुम्हारे लिए कामिल कर दिया और अपनी नेमत तुम पर तमाम कर दी है। अतममतु अलैकुम नेमती, अपनी नेमत तुम पर तमाम कर दी है। व रदीतु लकुम अलइस्लाम दीना,
और इस्लाम के दीन होने पर मैं तुमसे राजी हो गया। यहां पर अल्लाह ताला ने नेमती कहा, मेरी नेमत। और हम सब जानते हैं किसी चीज की निस्बत जब अल्लाह ताला से जुड़ जाती है तो उसकी कदर बढ़ जाती है। आम घरों के मुकाबले में एक घर जब अल्लाह से जुड़ गया वो बैतुल्लाह हो गया, उसकी अजमत बढ़ गई। हत्ता कि मसाजिद भी अल्लाह के घर हैं, लेकिन इन मसाजिद के मुकाबले में उसकी निस्बत अल्लाह से जुड़ने की वजह से खुसूसी तौर पर उसकी अजमत और भी बढ़ गई। जिस चीज़ की निस्बत अल्लाह से जुड़ जाती है वो कद्र कीमत में बढ़ जाती है। सारी नेमतें देने वाला अल्लाह है। वह इन तऊद्दू नेमतल्लाहि ला तुहसूहा, अगर तुम अल्लाह की नेमत को शुमार करना चाहो गिन नहीं सकते। या जैसे फरमाया वमा बिकुम मिन नेमतिन फमिन अल्लाह, तुमको जो भी नेमत मिली है वो अल्लाह की तरफ से है। तो कोई नेमत ऐसी नहीं है जो अल्लाह की तरफ से नहीं आई हो, हर नेमत अल्लाह की है। लेकिन दीन, दीन की नेमत की निस्बत अल्लाह ताला ने अपने से जोड़ी है। वह अतमम तो अलैकुम नेमत ही, तुम पर अपनी नेमत तमाम कर दी है। ये जो नेमत है इससे बढ़ के कोई नेमत नहीं है। तो दुनिया में एक मुसलमान का दुनियावी नेमतों से महरूम होकर कुफार मुशरिकीन को ललचाई निगाहों से देखना, ये इस नेमत की नाकदरी है। इस नेमत की नाकदरी है। उसे अगर कुछ भी ना मिले, अल्लाह का दीन मिल जाए, उसे अल्लाह का शुक्र करना चाहिए। इस नेमत पर वाजिब है कि हम अल्लाह का शुक्र करें, क्योंकि इस यही वो नेमत है जो जन्नत की सारी नेमतों के हुसूल का जरिया है, बल्कि लाजमी शर्त है। इसके बगैर जन्नत की नेमतें मिलने वाली नहीं। ईमान के बगैर, इस्लाम के बगैर वो नेमतें नहीं मिलेंगी है। लिहाजा एक मोमिन इस बात का एहसास हमेशा अपने दिल में रखे कि चाहे दूसरा कुछ मिला ना हो, लेकिन अल्लाह ताला ने इस्लाम दिया, ये बहुत बड़ी नेमत है। अल्लाह ने कुरान दिया, ये बहुत बड़ी नेमत है। जो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दुनिया से तशरीफ ले जाने के बाद भी अहले ईमान के लिए अल्लाह की तरफ से एक महफूज किताब के तौर पर रहनुमाई देने के लिए हमारे दरमियान मौजूद है। अल्लाह ताला ने ऐसी किताब दी जिसको बदलना किसी के बस में नहीं है। पिछली किताबों का हाल ये था कि लोग उसमें अपनी तरफ से ख्वाहिशात के बिना पर मौका महल की वजह से तब्दीलियां कर देते थे, अपने जी से जो भी चाहे उसमें लिख देते। فَوَيْلُ لِلَّذِينَ يَكْتُبُونَ الْكِتَابَ بِأَيْدِيهِمْ ثُمَّ يَقُولُونَ هَذَا مِنْ عِنْدِ اللَّهِ لِيَشْتَرُوا بِهِ ثَمَنًا قَلِيلًا, तो बर्बादी है उन लोगों के लिए जो अपनी ही तरफ से किताब लिख देते हैं और कहते हैं कि ये अल्लाह की तरफ से है, ताकि इसके बदले दुनिया की थोड़ी सी मता हासिल कर लें। यहूद नसारा ने अल्लाह की किताब में तौरात और इंजील में तब्दीली कर दी, लेकिन अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इस उम्मत पर खुसूसी एहसान किया कि कुरान करीम की हिफाजत का जिम्मा खुद ले लिया। इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्रा व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून, हम ही हैं, हमने ही इस किताब को नाजिल किया है और हम ही इसके मुहाफिज हैं। अल्लाह ने किसी कौम के जिम्मे नहीं दिया कि इसकी हिफाजत करे, अल्लाह ताला ने खुद इस किताब की हिफाजत का जिम्मा लिया। अल्लाह ताला कुरान करीम में फरमाता है कुल बिफ़ज़लिल्लाहि व बिनिअमतिही, कुल बिफ़ज़लिल्लाहि व बिरहमतिही फबिज़ालिक फलयफ़रहू हुवा खैरुम मिम्मा यजमाउन। कुरान करीम के बारे में अल्लाह ने कितनी अजीम शान बात कही। अल्लाह ने फरमाया कुल बिफ़ज़लिल्लाहि व बिरहमतिही, ऐ नबी आप कहिए कि ये अल्लाह के फ़ज़ल और उसकी रहमत का नतीजा है जो दीन तुमको दिया गया है, जो किताब और रहनुमाई अल्लाह की तरफ से तुमको मिली है, ये अल्लाह का फ़ज़ल है, तुम्हारा कोई कमाल नहीं है कि हम फलाने ख़ानदान में, सैयद ख़ानदान में पैदा हो गए तो अल्हम्दुलिल्लाह हमको दीन नसीब हुआ, नबियों के घर आने वाले हैं, नहीं, ये अल्लाह का फ़ज़ल है और अल्लाह की रहमत है जो तुम्हें ये सारी नेमत मिली है, दीन की नेमत। फ़बिदालिक फलयफ़रहू, अल्लाह फरमाता है कि ईमान वालों को चाहिए कि इस नेमत को पा के वो खुश हो जाएं।
فبذلك فليفرحوا. علماء نے کہا فبذلك فليفرحوا میں ضمیر کس کی طرف ہے، کس چیز کا ذکر ہو رہا ہے؟ کہا کہ اس سے مراد قرآن ہے. فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون، یہ بہتر ہے ان تمام چیزوں سے جن کے جمع کرنے میں لوگ لگے ہوئے ہیں. هو خير مما يجمعون، دنیا کے سارے خزانے، دنیا کی ساری نعمتیں، مال و دولت سے لے کے سب کچھ اگر جمع کر دیا جائے تو قرآن کے برابر نہیں ہو سکتے. اتنی بڑی نعمت اللہ رب العالمین نے ہم کو دی ہے جو ہمارا شرف ہے. آپ دیکھیں کسی قوم کے پاس ایسی کتاب نہیں جو محفوظ ہو، جو اس نبی کو ملی ہو اور آج تک ویسی ہو، لیکن مسلمانوں کے پاس ہے. یہ وہ معجزہ ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جو ہر امتی کے ہاتھ میں ہے، بلکہ اس کے دل میں ہے. لیکن افسوس یہ ہے کہ واقعی مسلمان کو قرآن کی ویسی قدر نہیں ہے. کتنے لوگ ہیں جو قرآن پڑھ سکتے ہیں؟ ایک بڑا طبقہ ہے جو آج بھی اور رومن میں قرآن پڑھتا ہے، عربی نہیں سیکھا، آج بھی وہ رومن میں پڑھتا ہے، ہندی میں کوئی پڑھتا ہے، بلکہ لوگ مجبور ہو گئے کہ ان کے لیے ویسا لکھیں، جبکہ بعض علماء نے کہا کہ یہ صحیح بھی نہیں ہے، کیونکہ عربی زبان کی برابری اس میں نہیں ہو سکتی ہے، اس کی حروف کو صحیح ڈھنگ سے اس میں ادا نہیں کیا جا سکتا ہے. ہندی ہو یا رومن ہو، اس طرح کے اس میں لکھا نہیں جا سکتا ہے، بلکہ وہ قرآن ہوگا بھی نہیں. کیوں؟ کیونکہ قرآن بلسان عربی مبین، قرآن عربی زبان میں ہے جو بالکل واضح عربی زبان ہے، تو کسی اور زبان میں اس کا لکھنا ہے ترجمہ کرنا قرآن نہیں ہوگا، ترجمے کو قرآن نہیں کہہ سکتے آپ. کتنے لوگ ہیں جو واقعی قرآن صرف پڑھ پاتے ہیں؟ اس میں کتنے لوگ ہیں جو واقعی روزانہ پڑھتے ہیں؟ رمضان آیا، پڑھنا شروع کیا، ایک دو پارے، تین چار پارے جوش میں پڑھے، لوگوں کی دیکھا دیکھی، اس کے بعد جوش دھیما ہو گیا، پھر تھوڑا تھوڑا پڑھنا شروع کرتے ہیں، قرآن مکمل کرنے کا عزم ختم ہو جاتا ہے، بس جتنا ہو سکے گا پڑھیں گے. پھر جیسے رمضان چلا گیا، وہ قرآن جو اٹھا کے رکھ دیا جاتا ہے وہ اگلے رمضان ہی میں کھولا جائے گا. روزانہ واٹس ایپ وہ برابر پابندی سے پڑھے گا، ایک نوٹیفیکیشن آئے کیا مجال ہے کہ وہ نہیں دیکھے کس کا میسج ہے. اس کو ایک منٹ آپ صبر کرا کے دکھائیں، ذرا ٹھہرو، کوئی مسئلہ نہیں، نوٹیفیکیشن آیا ہے نا، ٹھیک ہے، بادشاہ سلامت کی طرف سے تو نہیں آیا نا، تھوڑی دیر رک جاؤ، بے چین ہوگا، نہیں ٹھیک، دیکھنے تو ہو سکتا کچھ ایمرجنسی ہو، ہو سکتا کوئی اہم میسج ہو، کسی کا پیغام، میسج. پانچ منٹ وہ صبر نہیں کر سکتا ہے، دیکھ تو لوں کیا ہے. اللہ رب العالمین نے 1400 سال پہلے ایک پیغام بھیجا ہے جو ساری انسانیت کے لیے، جس میں ہم بھی ہیں، جس کے مخاطب ہم بھی ہیں، اس میسج کے، اس پیغام کے پڑھنے، اس کو سمجھنے کا ہم کتنا اہتمام کرتے ہیں، ہم کو کتنا احساس ہے کہ اللہ کا میسج آیا ہے، دیکھنا چاہیے کیا ہے اس میسج میں. لوگوں کے میسج، اچھے بلکہ برے بھی میسج، دیکھے بغیر ہم چھوڑتے نہیں. کوئی ویڈیو ہو، ہم کو دکھائی دے رہا بظاہر ٹھیک نہیں ہے، لیکن پھر بھی دیکھ تو لیں کسی نے بھیجا ہے کیا ہے اس کے اندر. ہم برے میسج بھی دیکھنے کے لیے تیار ہیں اپنی جستجو کی وجہ سے، لیکن ہمارے دلوں میں وہ جستجو پیدا نہیں تھی اللہ کا میسج کیا ہے اس کو ہم دیکھیں، جو ہمارے لیے پورا کا پورا بھلائی پر مبنی ہے، ہماری خیر اس میں ہے. وہ خیر مما یجمعون، وہ بہتر ہے، اچھا ہے ان تمام چیزوں سے جن کے جمع کرنے میں لوگ لگے ہیں. کتنے لوگ ہیں جو واقعی قرآن کو سمجھتے ہیں؟ بلکہ ایسے بہت سارے لوگ بھی جو قرآن و سنت پر چلنے کا، اس کی اتباع کرنے کا دعویٰ کرتے ہیں، ان کو بھی سورہ فاتحہ کا ترجمہ بہت سو کو معلوم نہیں ہوتا ہے، ان کو بھی معلوم نہیں ہوتا ہے کہ قل هو اللہ احد کا ترجمہ کیا ہے. چھوٹی چھوٹی صورتیں جو بچے بچے کو یاد ہیں، 60 سال کی عمر چلی جاتی ہے لیکن کبھی توفیق نہیں ملتی ہے کہ ان صورتوں کا ترجمہ دیکھیں جو کم سے کم ہم نماز میں پڑھ لیتے ہیں. ٹھیک ہے بھائی، سورہ توبہ پڑھی گئی، سورہ توبہ کا ترجمہ اس کو نہیں معلوم، بہت بڑی ضرورت ہے. کم سے کم انا اعطیناک الکوثر کا ترجمہ تجھ کو معلوم ہوتا،
कि इसमें अल्लाह मुझसे क्या कह रहा है, कितने लोग हैं, कितने लोग हैं जो पढ़ते हैं, कितने लोग हैं जो समझते हैं, और फिर कितने लोग हैं जो पढ़ने और समझने के बाद उसके मुताबिक जिंदगी गुजारते हैं। असल तो यही है, असल तो यही है कि एक इंसान कुरान पर ईमान लाए, कुरान के पढ़ने का एहतमाम करें, कुरान को समझे और कुरान के फ़राइज़ को फ़राइज़ माने, कुरान के हलाल को हलाल माने, हराम को हराम माने, और फिर अपनी ज़िंदगी में जितने मुआमलात हैं उनमें कुरान और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान, कुरान और सुन्नत की पैरवी करने वाला बने। कितने लोग हैं? तो ये आप देखिए, दुनिया के सारे इंस्ट्रक्शंस आदमी मानता है। बच्चे के बारे में स्कूल वाले बोल दें नीले रंग का कमीज होगा, काले रंग की सफेद रंग की पतलून होगी, और ऐसा बैग होगा, ये बैज होगा, और कैप नहीं, और या ये कैप, या फुला दिन उसका पीटी का ये ड्रेस, हर चीज की पाबंदी करेगा, इतने बजे पहुंचना पड़ेगा, ये चीज खरीदनी पड़ेगी, इस तरह का कवर बुक्स को होना चाहिए, उस पर यही स्टिकर होना चाहिए, नाम इसी तरह लिखा हुआ होना चाहिए, कैप्स में होना चाहिए। हाँ साहब, हाँ साहब, इंजीनियर बनाना है उसको, डॉक्टर बनाना है उसको, मुसलमान नहीं बनाना है। दुनिया में क्वालिफिकेशन ये चाहिए कामयाब होने के लिए, अल्लाह के यहाँ क्वालिफिकेशन क्या चाहिए नहीं मालूम, उस क्वालिफिकेशन के लिए तरबियत यहाँ क्या है, फलां नीट का एग्जाम, इसका एग्जाम, उसका एग्जाम बच्चों को कराना जरूरी है, लेकिन कब्र में जो पहला इम्तहान होने वाला है, मर रब्बुक मा दीनुक मन नबीयुक, उसके बारे में कितना जानता है? बेटा तो दूर की बात है, बाप को कितना मालूम है? तो सोचने की चीज है, हम कहाँ जा रहे हैं, हमारी जिंदगी में इस्लाम का क्या मकाम है, इसको हम कितनी बड़ी नेमत समझते हैं, हमारी जिंदगी में कुरान का क्या मकाम है, इसको हम अल्लाह की कितनी बड़ी नेमत, कभी हम बैठ के अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने इस्लाम दिया, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने कुरान दिया, मजलिसों की बात नहीं कर रहा हूं जिसमें हर आदमी इस तरह की बातें करता है, मजलिस में तो आदमी बड़ी बड़ी बातें करता है, लोगों के बीच में बैठता है, तो तन्हाई में हमने कितनी मर्तबा अल्लाह से कहा, अल्लाह तेरा बहुत शुक्र है तूने इस्लाम दिया, दुनिया की दूसरी चीजें नहीं दी, कोई गम नहीं है, कोई नाशुक्री नहीं है, कोई शिकायत नहीं अल्लाह, लेकिन ऐसा क्या देखा अल्लाह तूने मेरे अंदर कि मुझको इस्लाम की नेमत तूने दी, तेरा बहुत बहुत शुक्र है, मैं इस लायक तो नहीं हूं लेकिन तूने दिया, ये तेरा एहसान है। हमने कितनी बार दुआओं में अल्लाह से इस तरह से कहा, तन्हाई में, कितनी बार कुरान को देख के आंखें हमारी डबडबा गई कि ये नहीं होता तो हम जानवरों से बदतर जिंदगी गुजारते हैं। तो ये जो चीज है ये बहुत सोचने की है, और अल्लाह के एहसानात में से ये बहुत अजीम शान एहसान है, ऐसी किताब के अल्लाह अगर पहाड़ों पर नाजिल करता तो पहाड़ रेजा रेजा हो जाते हैं। लो अनज़लना हाज़ल कुरआन अला जबलिन लरअयतहु खाशिअन मुतसद्दिअन मिन खशयतिल्लाह, अगर ये कुरान पहाड़ पर नाजिल किया जाता तो अल्लाह की खशियत से वो पहाड़ रेजा रेजा हो जाता। इतनी बड़ी किताब, ऐसी अजीम शान किताब कि जिसका कोई बदल नहीं है, जिसकी कोई नजीर नहीं है, कि जिसका बार बार चैलेंज किया गया उन लोगों से जो अपने को अरब कहते थे, दूसरों को अजमी कहते थे, गूंगे हम बोलने वाले हैं, लेकिन वो उनको उस किताब ने गूंगा बना दिया, वो उसका बदल ला नहीं पाए, उसकी बराबरी की कोई किताब क्या एक सूरत नहीं ला सके, 10 आयतें नहीं ला सके। हाल ही में ईसाइयों ने कुरान के जवाब में अरबी में इंजील, जो जिसको इंजील कहते हैं, न्यू टेस्टमेंट, उसको अरबी बनाया, किताबुल फुरकान उसको नाम दिया, और वो इंटरनेट पे भी मौजूद है। एक आम मुसलमान जो कुरान को नहीं समझता है, वो भी एक तरफ कुरान को सुने और एक तरफ उनकी तिलावत को सुने, उसको महसूस होगा कि कुरान कैसी जबरदस्त किताब है, दिल पर उसका असर और उसके पढ़े हुए का असर आप देखिए, और वो कोई आम गली के चौक में बैठ के कुछ लोगों ने बनाया, ऐसा नहीं है, बड़े बड़े ईसाई पीएचडी किए हुए, बड़े बड़े उनके पढ़े लिखों ने मिलके उसको बनाया है।
लेकिन आप देखिए अल्लाह ताला ने नबी उम्मी पर ही किताब नाजिल की। कोई बोल भी नहीं सकता यहां वहां से कॉपी की या बहुत पढ़े हुए थे, क्या बात है ऐसी। नहीं, अल्लाह ने एक ऐसे नबी पर जो उम्मी नबी थे उन पर इस किताब को नाजिल किया और सारे पढ़े हुए पढ़े लिखे लोगों को गूंगा कर दिया अल्लाह ताला ने। तो इस किताब में हमारी नजात है, इस किताब में हमारी हिदायत है, इस किताब में हमारी इज्जत से जुड़े रहने में हमारी कामयाबी है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, इन अल्लाह ताला यरफ़ बिहादल किताब अक़वामन व यदअ बिही आखरीन। अल्लाह ताला इस किताब के जरिए से बहुतों को रिफ़ायत अता करता है, बुलंदी अता करता है, और बहुतों को अल्लाह ताला इस किताब ही की बिना पर जलील कर देता है, नीचा कर देता है। आज अगर हमारी जिल्लत के असबाब हैं उनमें सबसे बड़ा सबब अगर देखा जाए तो दीन से और अल्लाह की किताब से, नबी की सुन्नत से दूरी है। बाकी एजुकेशन नहीं, सच्चर रिपोर्ट में ऐसा आया, बिजनेस में मुसलमान पीछे, सियासत में हमारा कोई लीडर नहीं, वोटिंग में हम लोग कम हैं, हुकूमत में हमारे पार्लियामेंट में कोई नहीं, हमारी जिल्लत के असबाब ये नहीं है। असल सबब हमारा जो है अल्लाह ताला की तरफ से इज्जत वाली किताब से दूरी हमारी जिल्लत का सबब है। इसीलिए हदीस में यही बात बयान की गई, अल्लाह ताला इस किताब के जरिए से कितनों को इज्जत देता है, ऊंचा करता है, और कितनों को नीचा कर देता है। इस किताब का हक अदा करने पर इज्जत मिलती है और इस किताब का हक अदा न करने पर जिल्लत मिलती है। लिहाजा हम गौर करें कि कुरान का हम पर क्या हक है और उसका हक हम कैसे अपनी जिंदगी में अदा करें। अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ है कि इस बात को समझने की हम सबको तौफीक अदा फरमाएं और कुरान के पढ़ने, उसको सीखने, उस पर ईमान रखने, उस पर यकीन रखने और उसके समझने और दूसरों तक पहुंचाने की हम सबको तौफीक अता फरमाएं। अकूलु हाज़ा वस्तग़फिरुल्लाह लि व लकुम।